हमारा फर्स्ट फ्लोर का ग्राउंड फ्लोर का हमारा प्रोजेक्ट था ये। इसमें हमारा ये गीज़र के पॉइंट आ गए हैं, हमारे दो हमने दिए ठंडे गर्म के, ठीक है। साथ इसके ये गैस का पॉइंट है। ये हमारी लाइनें सारी फर्श से गुजर के आ रही थी, जो बाथरूम में और किचन की लाइनें हमारी गुजर के आ रही थी। हमारी मेन लाइनें ऊपर जा रही हैं सारी। इसमें हमारी दो मोटर की लाइनें हैं 32 mm की, और हमारी दो जो 40 mm की नालियाँ हैं, एक नीचे से आ रही है, नीचे हमारे बेसमेंट की, और एक ये जा रही है ऊपर जा रही है हमारी दूसरी जो गेट वाल लगा हुआ है 40 mm का। ये हमारा जो है ना इस फ्लोर की है, ग्राउंड फ्लोर की हमारी, ठीक है। उसके अलावा हमारा इधर बिजली का एक पाइप आ रहा है, इसमें हमने किया है दूसरा जो हमने फ्लोट वाल लगाना था मोटर का ऑटोमेटिक के लिए, उसके लिए हमने एक पाइप डाल के लेके जा रहे हैं बिजली का। इसमें तार भी गुजार लिया हमने एक साथ। 25 mm का पाइप गुजर रहा है। ये गैस है जो हमारे ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे जा रही है गैस, उसका पाइप जा रहा है ऊपर ये हमारा, ठीक है। उसके साथ ये हमारी दूसरा 2 इंच का पाइप है, ये हमारी नीचे गटर में बना हुआ है बेसमेंट में, उसकी एग्जॉस्ट एयर निकालने के लिए, ताकि हमारा गटर जो है ना वो किसी किस्म का कोई मसला ना हो, बू का इशू ना हो हमारे।